कभी कभी हमारी हड्डियों से चटकने की आवाज़ आती है। आखिर क्यों? हमारी हड्डियों के बीच में जॉइंट होते हैं और जॉइंट के बीच में एक लिक्विड भरा होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहा जाता है। इस लिक्विड का काम होता है कि हमारी हड्डियों के मूवमेंट को स्मूथ और फ्लेक्सिबल बनाए रखे और हमारी हड्डियों को टकराने से रोके। लेकिन जब हम फिजिकल एक्टिविटी करते हैं या हड्डियों को खींचते हैं तो इन हड्डियों के बीच में जो लिक्विड भरा होता है वो भी खिंचता है, जिससे उसमें एयर बबल बनते हैं और जब ये बबल बनते हैं और फूटते हैं तो चटकने की आवाज़ आती है। कुछ लोगों को लगता है हड्डियां चटकाने से अर्थराइटिस हो सकता है या उनकी हड्डियां कमज़ोर हो सकती हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता।